अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो आज मैं आप लोग के लिए लेकर आई हूँ एक मज़ेदार सी रेसिपी की वीडियो। आज की इस वीडियो में हम लोग बनाएंगे चिकन मंचूरियन। तो चलिए बगैर वक्त ज़ाया किए हम अपनी रेसिपी शुरू करते हैं। अच्छा, यहाँ पर हमारे पास बोनलेस चिकन है, शिमला मिर्च है, प्याज है और बंद गोभी है जो कि क्यूब्स में कटे हुए हैं। चलिए जी, बारी आती है चिकन को मैरिनेट करने की, क्योंकि इसको पहले हम फ्राई करेंगे। इसके लिए सबसे पहले हमें कॉर्नफ्लोर चाहिए। ये आप 3 से 4 चम्मच इसमें शामिल कर लें। कॉर्नफ्लोर के बाद बारी आती है अंडे की। अब हम इसके अंदर एक अंडा शामिल करेंगे। अच्छा, इससे हमारा चिकन जो है ना वो थोड़ा क्रिस्पी फ्राई होगा और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम यहाँ पर, ताकि चिकन जो है वो अच्छे से मैरिनेट हो जाए। अच्छा, मुझे पहले लगता था कि वीडियो बनाना जो है ना वो मुश्किल काम है, वॉइस ओवर करना जो है वो आसान है, लेकिन अब मुझे जैसे जैसे मैं वीडियोस बना रही हूँ मुझे लगता है कि वीडियो बनाना आसान काम है, वॉइस ओवर करना जो है वो बहुत डिफ़िकल्ट है। अच्छा, यहाँ पर हमारा चिकन जो है ना वो हमने मिक्स कर लिया है अच्छी तरह, और अब हम इसके अंदर कुछ स्पाइसेस ऐड करेंगे। वैसे तो इसके अंदर काली मिर्च और नमक ही जाता है, लेकिन हम लोग देसी लोग हैं तो हम लोग इसके अंदर लाल मिर्च यानी कि चिली फ्लैक्स वो ज़रूर शामिल करते हैं। यहाँ पर मुझे लग रहा था कि कॉर्नफ्लोर थोड़ा कम है तो मैंने और शामिल कर लिया। ये आ गई हमारी काली मिर्च का पाउडर। इसके बाद हमारे पास है नमक हस्बे ज़रूरत, ये इसके अंदर शामिल कर दिया हमने, और फिर हम इसको मिक्स करेंगे अच्छी तरह से। इसके बाद ही इसको हमने थोड़ी देर के लिए रख दिया और इसके बाद हमारी आती है इसको फ्राई करने की। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर ऑयल जो है वो गर्म हो चुका है और अब हम इसके अंदर चिकन शामिल करेंगे। अच्छा, यहाँ पर चिकन जो है वो कभी भी आपने इकट्ठा नहीं डालना ऑयल के अंदर। हमेशा चिकन के जो मीट होते हैं, मीट पीस, वो आपने थोड़े बड़े साइज़ में रखने हैं और उनको अलग अलग करके डालना है, क्योंकि इससे वो क्रिस्पी भी बनेंगे। अगर आप इकट्ठा डाल देंगे तो वो एक चिपक जाएंगे और वो क्रिस्पी भी नहीं बनेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने किस तरह से पीसेस को सेपरेट जो है ना वो शामिल किया है तेल के अंदर। अब हम इसको फ्राई करेंगे और यहाँ पर हमारा चिकन फ्राई हो चुका है। अब हम इसको सेपरेट निकालेंगे एक प्लेट के अंदर। जैसे जैसे हम इसको फ्राई करेंगे सारे चिकन को, वैसे वैसे हम लोग इसको प्लेट के अंदर निकालते जाएंगे। अच्छा, यहाँ पर आप लोग चिकन का कलर देख सकते हैं, ये गोल्डन सा ब्राउन सा लाइट ब्राउन सा कलर आया है। और इसके बाद अब हमारी बारी आती है सेकंड राउंड की। जो चिकन बच गया था मैं उसको फ्राई करने लगी। अगेन मैंने चिकन के जो पीस हैं उनको अलग अलग करके फ्राई किया है, आप देख सकते हैं। चिकन को पकने में, फ्राई होने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता, ज़्यादा से ज़्यादा मैक्सिमम जो है ना वो लगेंगे 7 से 8 मिनट में ये जो है ना फ्राई हो जाता है। यहाँ पर मैंने जो बाकी का चिकन है वो भी प्लेट में निकाल लिया है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं चिकन का कलर कितना खूबसूरत सा आ गया है। ये थोड़ा थोड़ा क्रंची भी था और इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा था। अब मैंने कढ़ाई में ऑयल जो है वो कम कर लिया और जो प्याज थे हमारे पास क्यूब्स में कटे हुए, उसको ऑयल के अंदर शामिल किया। हमने इनको सिर्फ सौते करना है, हमने इनको ज़्यादा नहीं पकाना। आप चाहें तो इसको हाई फ्लेम पे पका सकते हैं, हाई फ्लेम पे ये बहुत जल्दी बन जाते हैं। और इसके बाद इनका कलर देखें थोड़ा सा चेंज हो गया है और अब हम इसके अंदर जो है वो शिमला मिर्च और बंद गोभी जो हमने काटी हुई थी उसको शामिल करेंगे। शिमला मिर्च और बंद गोभी बहुत जल्दी पक जाती हैं, लेकिन हमने अगेन वही बात कि हमने इनको क्रंची क्रंची रखना है, इसलिए हम इनको सिर्फ सौते करेंगे, हम इनको ज़्यादा नहीं पकाएंगे। अच्छा, हमने सिर्फ इसको 1 से 2 मिनट के लिए पकाना है और उसके बाद बारी आती है हमारी ग्रेवी की। और उसके लिए हमें चाहिए केचप, और इसके अंदर मैंने चीनी शामिल की है 2 चम्मच, आधा कप केचप ली थी मैंने, और ये सोया सॉस। और इसके बाद आती है हमारी बारी चिली सॉस की। इसके बाद हमारे पास है विनेगर, जो कि हमने डायरेक्ट वेजिटेबल्स में ऐड किया, और इसके अंदर नमक भी शामिल किया, नमक और काली मिर्च और दरा मिर्च, जैसे कि मैंने आपको कहा था कि हम लोग थोड़ा स्पाइसी खाते हैं तो इसीलिए। अच्छा, केचप जो है ना वो टोमेटो केचप यूज़ होती है इसके अंदर, लेकिन हमने इसके अंदर चिली गार्लिक यूज़ की है। वही बात कि हमें स्पाइसी चाहिए था, इसीलिए। आप चाहें तो टोमेटो केचप आपके पास है, आप वो शामिल कर लें। बारी आती है हमारे चिकन की, जो हमने फ्राई करके रखा हुआ था वो हमने, अब वो चिकन हम इन वेजिटेबल्स में ऐड करेंगे और इनको थोड़ा सा पकाएंगे। और इसके बाद जो हमने बना के रखा हुआ है वो केचप और वो सारी चीज़ें मिक्स करके रखी हुई हैं, हम वो इसके अंदर शामिल कर देंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने केचप इसमें ऐड कर दिया है और हम इसको पकाएंगे अच्छी तरह से, ताकि हमारी चीनी भी जो है ना वो भी घुल जाए, अंदर मिक्स हो जाए। आप चाहें तो शुगर पाउडर भी ले सकते हैं।
अब हमने एक बाउल में पानी लेना है और उसके अंदर कॉर्नफ्लोर ऐड करना है। हमें ग्रेवी चाहिए, हम उस ग्रेवी के लिए कॉर्नफ्लोर आप 2 से 3 चम्मच ऐड करें और अच्छी तरह मिक्स करने के बाद आप अपने चिकन और जो वेजिटेबल्स हैं उसके अंदर इसको शामिल कर दें। अब जी हमने इसको 2 से 3 मिनट के लिए पकाया और हमने इसके अंदर पानी शामिल कर दिया। ध्यान रहे ज़्यादा पानी नहीं डालना, क्योंकि आपने कॉर्नफ्लोर जो है वो सिर्फ 2 से 3 चम्मच लिया है। अगर आपने पानी ज़्यादा डालना है तो आपको कॉर्नफ्लोर भी की क्वांटिटी भी ज़्यादा रखनी होगी। अच्छा, यहाँ पर हमने इसको 5 से 7 मिनट के लिए पकाया और हमारा मज़ेदार सा मंचूरियन बन के रेडी हो गया। राइस मैंने पहले से बना के रख दिए थे। अगर आप लोग को राइस की भी रेसिपी चाहिए तो आप मुझे ज़रूर कमेंट में बताइएगा, और मेरे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें। मिलेंगे एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। दुआ में याद रखिएगा।